बताओ जी, आपका नाम बताओ। हाँ जी, किरण पाल। आपका जी? चरण सिंह जी। हाँ, बताओ जी मशीन के बारे में, ABL कंपनी के बारे में कुछ। मशीन लेने आए हो आप, पहले भी ली आपने, एक फिर दूसरी ली, अब एक और लेके जा रहे हो, तीसरी मशीन। तीसरी मशीन है जी। तो कौन सा गांव पड़ता है अपना और कौन सा? गाँव पीपल सा पड़ा है जी। पीपल सा। हाँ जी। और जिला कौन सा जी? मुजफ्फरनगर जी। मुजफ्फरनगर। बहुत बढ़िया। तो अब ये मशीन लेके जा रहे हो, इस मशीन में आपको क्या ऐसी खास बात लगी कि आपने पहले एक ली, फिर दो ली, फिर एक और ले रहे हो? इसका एक तो चेसिस मजबूत है इसका, और कंपनी की भी देखते हैं चेसिस सबसे ज़्यादा टूटता है, और एक लोड में नहीं दिक्कत आती। अच्छा। क्या किसी लकड़ी लाद लो, कुछ ले लो, मशीन में ऐड नहीं आवेगी आपकी। सबसे बड़ी खूबी तो यह है मशीन में, जो माल अच्छा लगाओ, जो थोड़ी बहुत कमी थी, और जो मान लिया जो कमी हो उसके कहने के अनुसार मान लिया आदमी बताओगा तभी तो करेंगे, और नहीं बताओगे तो देखा कोई कहो जाओ बुराई करो जाओ किसी की, भाई करी नहीं मेरी तो वो नहीं आकर कंपनी को कंप्लेन दो तो तुरंत काम हो रहा है हमारा कहेगा। आपका मशीन भी तगड़ी बनी है, पंजे भी तगड़े बने हैं जी। पहले से खुश हो? हाँ जी, पहले से ज़्यादा खुश है। आप भी खुश हो? उसके वजह से यहाँ आए हम। अच्छा। और कंपनी में नहीं गए, सारी कंपनियों में ट्राई मार रखी हमने जी, कोई भी छोटी ऐसी जोड़ दी हम नहीं गए। अच्छा, कौन सा रिकमेंड करोगे? कौन सा गांव पड़ता है अपना? जिला मुजफ्फरनगर, गाँव सिकंदर। जिला मुजफ्फरनगर, गांव सिकंदरपुर। तो क्या शुभ नाम है? इनका नाम किरण पाल जी। तो मशीन आपके नाम से है? हाँ, जिनके नाम से ही करा रखी है। अच्छा। आप दोनों पार्टनरशिप में हो? एक मशीन मध्यम सिंह का नाम से गई हुई है हमारी बोर्ड में, एक जसवीर का नाम से गई हुई है। अच्छा, वो भी हमारी पार्टनरशिप में थी। पार्टनरशिप में। बाकी ट्रैक्टर आपने जोरदार ले रखा है, स्वराज 855। और मशीन लगवाने चाह रहे हैं, मशीन अगर हमारा साल काटेगा तो हम जैसे अभी नया हम अपना मॉडल लेके आ गए। आपने देखा 50 हॉर्स पावर पे हमारी मशीन बन रही है। तो इसके लिए भी आप अगली बार ट्रैक्टर मत खरीदना, अबकी बार मैं आपको पूरी मशीन दूंगा, फुल येलो में, कैबिन लगा के। तो जितने में आपको ट्रैक्टर बढ़ रहा था और ग्रैबर बढ़ रहा था, उतने में आपको पूरी मशीन मिल जाया करेगी। तो फिर ट्रैक्टर वाला चक्कर ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, उसका बढ़िया बात क्या है? ठीक है ना, 50 हॉर्स पावर पे, किलोस्फेयर इंजन पे, पीछे टायर होंगे 16/28 के, ठीक है, MRF में, और आगे होंगे 60, 50, 16 के, जो JCB में आते हैं, JCB 2DX में, हैवी ड्यूटी में। गुट्टी जो होती है, गुट्टी उसकी हैवी होगी आगे से। तो हर तरीके से जब आप आगे प्लानिंग करो तो आपकी बार ट्रैक्टर पे नहीं, आपकी बार बड़ी मशीन पे करना। ज़्यादा खर्चा नहीं है उसमें, जितना ट्रैक्टर और ग्रैबर का खर्चा आता है उतने खर्चे में होगा आपको। कोई नहीं, ट्रैक्टर लेने का नंबर जो भाई साहब नंबर लेना हमारे पास जितने भाई साहब का तो है। ठीक है। अच्छा, ये और बताओ अपना नंबर कि अब ये गाड़ी जा रही है, कितनी गाड़ी बिकवाओगे दोनों भाई? वादा क्या कर रहे हो? बात तो हमें मुनासिब बात हुई हमारी, और हमने उसकी बात करते हुए जो परमाना खम्भे लगाने वाला उसकी है 3 मशीन हमारे पास, जो 3 मशीन। अच्छा, तो बात हो रही है। नहीं, ये कितनी बिकवाओगे मुजफ्फरनगर में? मुजफ्फरनगर में जितनी आप कहोगे, एक बार आप घूमन का हो, आपने बरमार, आप तो कभी आए नहीं, क्या घर नहीं वहाँ। नहीं, बिल्कुल आएंगे, बिल्कुल आएंगे। एक बार घूमन आओ उधर। आपके साथ बात हुई थी इनकी, त्यागी जी की जरूरत से पंडे आपकी भाई साहब की। कौन सा त्यागी जी की? जरूरत से पंडे पड़े हैं, जुड़ा पंडे। हाँ, वो कौन सा त्यागी जी? त्यागी जी ने आपको कई देर करी होगी। संजय त्यागी संजय त्यागी ने जानते हो? जानते हूँ जी, उनके पास मेरा फिल्म गए थे जी। अच्छा। तो उन्होंने ये चक्करबाजी करोगे, यहाँ से फोन कहा था उनसे भी बताइए क्या करे। अब पुरानी ली उन्होंने, बहुत आदमी भी उन्होंने पुरानी लगवा ली मशीन, ले ली? पुरानी ली चलती। कब? अभी ली 10-15 दिन हुए। अच्छा। हाँ, पुरानी ले ली उन्होंने। हम गए थे उनके पास, मेरा नंबर में गए इन भाई साहब संजय त्यागी के पास। हाँ, संजय त्यागी। एक मुन्नी आपके यहाँ से मशीन गई होगी 2011 में। अच्छा। वहाँ है वो समाऊ मुन्नी के नाम से। चलो, आपसे मिलके बड़ी खुशी हुई, अच्छा लगा। जो आप प्यार देकर जा रहे हो हमें, ये बना रहे हम भाइयों में आपस में। भाई साहब का नंबर लेना जो बात